देख रहे हैं यूपी ब्रेकिंग। कन्नौज पहाड़ों और मैदानी इलाकों में लगातार हो रही बारिश से गंगा का जल स्तर प्रति मिनट 1 सेंटीमीटर बढ़ रहा है, जिससे कन्नौज के 18 गांव में बाढ़ का खतरा बढ़ता जा रहा है। बताया जा रहा है कि शनिवार को नरोरा बांध से 1.40 लाख क्यूसेक पानी छोड़ा गया, जो आज कन्नौज जिले की सीमा में पहुंच जाएगा, जिससे गंगा के तटीय 18 गांव पर बाढ़ का खतरा मंडराने लगा है। कन्नौज से मोबिन मंसूरी की रिपोर्ट। ताज़ा खबरों के लिए सब्सक्राइब करें यूपी ब्रेकिंग। क्या नाम है? गंगा जी कैसे बढ़ रही है? 2-3 दिन से बारिश के कारण गंगा का जलस्तर और ज़्यादा बढ़ रहा है और ग्रामीण गाँव के समीप गंगा जी का पानी आ चुका है और ग्रामीण खतरे में। हमारे यहाँ बराबर लगातार बारिश हो रही है। काली नदी उफान पर आ गई है। कोई प्रशासन का आदमी यहाँ देखने नहीं आया और नदी का पानी फसलों में बराबर घुसा पड़ा है। बलियासपुर में मकानों का पानी पहुँच गया है। यहाँ पर बाढ़ की चौकी बनी हुई है, आज तक कोई देखने नहीं आया। इसलिए हमारे कहने का मतलब है प्रशासन जल्दी से जल्दी इसकी व्यवस्था करे और भोजन वगैरह की व्यवस्था करे, जिससे हम लोग बाढ़ से बचे रहे। बरसात में तो कुछ नुकसान वगैरह हुआ है? बक्सा और कपड़ा वगैरह जो सामान था वो सब डूब गया। कोई नहीं। आप इस समय कहाँ रह रही हैं? मड़ैया। मेरा नाम रचित कुमार है। मैं 7th क्लास में पढ़ता हूँ। पूर्व माध्यमिक विद्यालय रंदेपुर में पढ़ता हूँ। क्या पानी भर गया है स्कूल में? क्या है? 4-5 दिन से बहुत ज़्यादा पानी बरस रहा है। स्कूल में बहुत पानी भर गया है। हम लोगों को चलने में तकलीफ होती है। कभी कभार मेरे पापा गोदी उठा के लेके आते हैं, कहीं हम लोग गिर पड़ते हैं। कभी कभार कपड़े उतार के आना पड़ता है और स्कूल जब देखो तब टूटा है। स्कूल की छत टूटी है क्या? हाँ। कैसे स्कूल आते हो? डर लगा रहता है क्या? हाँ, बहुत डर लगता है, कहीं गिर ना जाए, कहीं सांप आप ना आ जाए। पूरे में पानी भरा है क्या? हाँ।